गुड मॉर्निंग गाइस। तो मैं भून रही हूँ मक्की के दाने। ये थोड़े खराब मक्की थी तो हमें इसके दाने निकालने पड़े, जो मैं अभी गैस पे भून रही हूँ, नहीं तो मैं चूल्हे पे डालती इसको। तो अगर आपको भी खाने हैं तो आप भी आ जाइए। और ये है आज का वेदर, काफ़ी दिन के बाद धूप निकली है और हमने सारे कपड़े सूखने डाल दिए। तो कोई जो भी टीचर है उसके वो हैप्पी टीचर डे। तो बने रहिए हमारे साथ।